और अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है कॉफ सिरप से बच्चों की मौत का मामला। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई गई है बच्चों की मौत के मामले पर। खांसी की दवा पीने से बच्चों की मौत हुई थी, जिसकी वजह से अब सुप्रीम कोर्ट में इसके लिए जनहित याचिका लगाई गई है। खांसी की दवा पीने से बच्चों की मौत हुई थी, ऐसा कहा जा रहा है। और सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है और ये जनहित याचिका सुप्रीम कोर्ट के वकील विशाल तिवारी ने दायर की है। दायर याचिका में केंद्र सरकार दवा नियामक संस्थाओं और राज्यों को निर्देश करने की मांग की गई है। दायर जनहित याचिका में देश भर में जहरीली खांसी की दवाइयों को तुरंत रिकॉल और बिक्री पर रोक लगाए जाने की मांग की गई। इसके साथ ही दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की भी मांग की गई। याचिका में कॉफ सिरप से हुई बच्चों की मौत के मामले पर केंद्रीय जांच एजेंसी सीबीआई सहित कई अन्य एजेंसी से जांच करवाए जाने की मांग की गई। शंकर हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ होंगे। शंकर, मामला तो बहुत बड़ा है, मासूमों की मौत का, और अब सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका लग गई है इसके संबंध में। देखिए, जिस तरह से चाहे मध्य प्रदेश की बात करें, राजस्थान की बात करें या कई अन्य राज्यों की बात करें, तो वहां पर जिस तरह से खांसी की दवा से जुड़े हुए जो इशू आ रहे हैं और जिसमें कि ऐसा कहा जा रहा है कि खांसी की दवा पीने से कई बच्चों की संदिग्ध हालत में मौत हुई है, तो इस मामले से जुड़े मामले में अब ये मामला जो है सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है। सुप्रीम कोर्ट में एक एडवोकेट ने, जिनका नाम विशाल तिवारी है, उन्होंने इस मामले में एक जनहित याचिका दायर की है और इस मामले पर जल्द से जल्द सुनवाई की मांग की है। इस मामले पर हालांकि जल्द ही सुनवाई के लिए वक्त मुकर्रर कर दिया जाएगा कोर्ट के द्वारा। और जिस तरह से दायर याचिका की बात करें तो दायर याचिका में केंद्र सरकार, दवा नियामक संस्थाएं और राज्यों को निर्देश देने की मांग की गई है और कहा गया है कि दायर जो जनहित याचिका है उसमें देश भर में जिस तरह से जहरीली खांसी की दवाओं को तुरंत रिकॉल और बिक्री पर रोक लगाने की भी मांग से जुड़ा ये मसला है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि इस मामले पर सुनवाई के लिए कौन सी वक्त मुकर्रर होगा, कौन सी तारीख मुकर्रर होगी, ये देखना लाजमी होगा। लेकिन इस मामले पर जिस तरह से जनहित याचिका दायर की गई है तो कहा जा सकता है कई राज्यों की जो निगाह है वो सुप्रीम कोर्ट पे होगी जब इस मामले में सुनवाई के लिए वक्त मुकर्रर किया जाएगा। और स्वाभाविक रूप से चूंकि बच्चों की मौत का ये मामला है शंकर, लेकिन क्या जो ये याचिका लगाई गई है इस पूरे मामले में क्या सरकारों को भी कोई नोटिस दिया जाएगा कि क्या वो अपना भी पक्ष आकर के रखें? देखिए, इस मामले में सबसे पहला जो काम होगा वो होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले को सुनने के लिए कब तैयार होती है, उसके लिए जो वक्त मुकर्रर कब होगा ये जानना सबसे महत्वपूर्ण होगा। और जब इस मामले पर सुनवाई के लिए वक्त मुकर्रर होगा उसके बाद तारीख दी जाएगी कि उस तारीख को सुनवाई होना है। तो सुनवाई के दौरान में उस वक्त में किन किन लोगों को नोटिस जारी किया जाएगा वो उसके बाद कोर्ट निर्भर करता है। कोर्ट इस चीज पे आगे फैसला लेगी। लेकिन फिलहाल जो पहला प्रावधान है वो पहला प्रावधान है इस मामले पर सुनवाई के लिए वक्त कब का दिया जाएगा वो देखना लाजमी होगा। बहुत शुक्रिया शंकर आपका इस पूरे मामले पर जानकारी देने के लिए। और कफ सिरप मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई गई है। हमारे सहयोगी शंकर बता रहे थे अब सीबीआई जांच कराए जाने की मांग भी की जा रही है। बहरहाल देखना होगा कि इस पूरी घटना से जुड़े जो तथ्य हैं सुप्रीम कोर्ट में किस तरह से प्रस्तुत किए जाते हैं और उन तथ्यों के प्रस्तुतिकरण के बाद जांच में, सुनवाई में और कार्रवाई में कितना और समय लगेगा। फिलहाल जो स्थिति है वो काफ़ी चिंताजनक है, चूंकि बच्चों की मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट में अब पहुंच चुका है बच्चों की मौत का मामला। बहुत जल्द इस पूरे मामले पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी तो स्थिति यहां पर स्पष्ट हो पाएगी कि आखिर अब आगे क्या और किस तरह से कार्रवाई करनी है। सीबीआई जांच में इस पूरी घटना को लेकर जांच कराए जाने की मांग भी की गई। छोटा सा ब्रेक, चल लौटते हैं।